करके हजारों लोगों को मरने से बचा लिया है। इतने टेंशन होने के बाद भी इंडिया ने पाकिस्तान को फ्लड को लेकर वार्निंग्स दी है कि मानसून के कारण 2 नदियों में बाढ़ आ सकती है, आप अपने लोगों को वहां से हटा लो। और ये बात खुद पाकिस्तान ने एक्सेप्ट की है। पर देखिए, इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया सॉफ्ट पड़ रहा है और इंडस वाटर ट्रीटी फिर से लागू होगा। इंडिया ने साफ साफ बोल दिया है कि पाकिस्तान चाहे कहीं भी जाकर रोले, इंडिया इंडस वाटर ट्रीटी को फिर से लागू नहीं करेगा। हमने ये सब बस इंसानियत के नाते किया है। और ये करके इंडिया ने फिर एक बार दिखा दिया कि क्यों दुनिया इंडिया की इतनी रिस्पेक्ट करती है। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लो।